गुलबर्गा शहर के मस्कमल इलाके में मदीना कॉलोनी बस स्टॉप के अपोजिट हयात हेल्थ केयर फार्मेसी डायग्नोस्टिक सेंटर ओपन हुआ है, जिसका इनोग्रेशन केकेआरडीबी चेयरमैन और साउथ एमएलए अप्पू गौड़ा डॉक्टर माजिद अली कोटी और डॉक्टर सलमान पटेल के हाथों किया गया है। और इस प्रोग्राम में चीफ गेस्ट की हैसियत से गुलबर्गा डीसीपी अदूरू श्रीनिवासुलु जी, जेडीएस स्टेट माइनॉरिटी प्रेसिडेंट नासिर हुसैन उस्ताद और रहीम मिर्ची ने शिरकत की है। और स्पेशल इन्वाइटीज में खालिद अहमद अली कोटी, डॉक्टर मोहम्मद अली, कॉरपोरेटर साजिद कल्याणी, कॉरपोरेटर मोहम्मद खालिद और दीगर कई मेहमान मौजूद थे। अब मस्कमल मदीना कॉलोनी बस स्टॉप के अपोजिट ओपन हुए हयात हेल्थ केयर फार्मेसी और डायग्नोस्टिक सेंटर में जनरल सर्जन, गायनेकोलॉजिस्ट, पेडियाट्रिशियन, जनरल मेडिसिन, यूरोलॉजिस्ट, डर्मेटोलॉजिस्ट और दीगर कई स्पेशल डॉक्टर्स मौजूद हैं। मस्कमल इलाके में वाहिद एक ऐसा इंडिपेंडेंट सेंटर ओपन हुआ है जहां एक साथ हेल्थ केयर, फार्मेसी और डायग्नोस्टिक सेंटर मौजूद हैं। प्रोप्राइटर रिजवान मंसूर, इरफान मंसूर और इमरान मंसूर ने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, यहां आपको कम कीमत पर हर बीमारी के मेडिसिन और खासकर कैंसर जैसी गंभीर बीमारी के लिए मेडिसिन अवेलेबल मिलेंगे और आप तमाम की सहूलत के लिए होम डिलीवरी सर्विस भी मुहैया कराई गई है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हयात हेल्थ केयर फार्मेसी और डायग्नोस्टिक सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर मज़ीद तफसीलात हासिल कर सकते हैं। I thank Rizwan Mansoor sir for inviting me as a chief guest for this inauguration. And generally if you come to the health, sir was telling health is wealth and we should take care of our health. To take care of health, even though if you have the money, availability and accessibility of medical health care is very essential. If you see that many areas in rural and remote areas, even though you might be having so much of money, but still if you want to avail the medical health care, it is becomes bit difficult. They have in rural areas, they have to travel some 20 to 30 to 40 kilometers to just go for the basic testing facilities. Even I come from the village where I had to travel that time 23 kilometers to just go for the blood checkup or even small, whether to test for fever or cold and something. I used to remember, though it's a big thing going to the hospital or going to the testing lab, that was a big thing where you have to consult, get one vehicle and travel 23 kilometers to get a medical checkup. So now these days medical facilities are also reaching remote areas, but not to the very great extent. Still it has to go a long way. And one good thing I see in this Gulbarga is that Gulbarga is becoming a medical hub. So nowadays, earlier people used to go to Hyderabad. Now we are getting everything at a which hard walkable distance. You can avail the best of the best facilities in Gulbarga, and it is because of so many people's hard work, because of you decided to establish medical facilities in this city and serve so many poor people and provide them good health or good health advice and good treatment. So I thank one and all of them who contributed to this development of medical facilities and all in this Gulbarga. I was surprised to see there is no facility or medical treatment which is not available in Gulbarga now. So I'm very happy when I listen to that. Because of that, so many people lives can be saved with that, because I remember how difficult it was to get a medical treatment, which is now has become very easy. And I am sure that Rizwan sir will serve so many people of Gulbarga and take care of their health, because providing saving life or providing proper medical treatment is a serving human being is like serving God. मैं अपनी जानिब से MSKML जिलानाबाद इस मोहल्ले में, क्योंकि ये एक गरीब मोहल्ला है, यहाँ पर हयात डायग्नोस्टिक्स फार्मेसी और एक हॉस्पिटल यहाँ पर आना, मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही ज़रूरी था, क्योंकि आज मेडिकल ट्रीटमेंट एक सबसे महंगी
इंसान की जो है ज़रूरत बन गई है। अब जब भी कोई एक पैंडेमिक आता है, कोई एक बीमारी आती है, तो वो ना सिर्फ इमोशनल ट्रॉमा जो है देती है, बल्कि फाइनेंशियल एस्पेक्ट के अंदर भी मैं समझता हूँ कि उस परिवार को बहुत बड़ा धक्का देती है। ऐसे गरीब मोहल्ले में इतना ब्यूटीफुली तमाम चीज़ों को एक ही रूफ के नीचे ला करके, मैं समझता हूँ कि ये कम्युनिटी के सर्विस का एक बहुत बड़ा मोटो हमारे मंजूर साहब के नियत है होगी। अल्लाह सुबहाना ताला उनको उस नियत को कबूल करे और उनको इस कि अल्लाह सुबहाना ताला इस दवाखाने में शिफा जो है आने वालों को तमाम को शिफा अता करे। ये और मैं मुबारकबाद देता हूँ कि आने आगे वाले दिनों के अंदर गुलबर्गा के अंदर बहुत बड़ी नाम रहेगी। नम एम एस के मिल बड़ावे इवतु हयात हेल्थ केर फार्मसी सेंटर इवतु प्रारंभ में इन निजू नमेलू कूड़ा भाला सतोषव इवती दिवस तंदे अंत नानी सदर्भदे कोविड सदर्भली नम भाग जन भाला टेस्ट माँ समस्या इबू इवतु मेडिसिन तकुंतु ईरद अनेक समस्या इवतु भाग जन भाला तौंद अनुभवीवु अंतरली नम हयात हेल्थ केर फार्मसी डायग्नोस्टिक सेंटर इवतु प्रारंभमी भाग जन अनुकूल इवती दिवस नम रिजवान मंसूर सरवर मत अनेक जन और जोतल सेरी इवती दिवस इन प्रारंभम नानी सदर्भली शुभवान कोरी आज ये जो पॉली क्लिनिक की ओपनिंग हुई है मैं समझता हूँ कि ये एक जो एम एस के मिल के एरिए में एक अपने आप में एक पहला सेंटर है जहाँ पर आपको सारे स्पेशलिटीज़ एक ही रूफ में मिलेंगे, चाहे वो मेडिसिन है, गायनेक है, सर्जरी है, डर्मेट है, यूरोलॉजी है, पीडियाट्रिक्स है। यहाँ एम एस के मिल में आपको एक ही रूप में सारे कंसल्टेशंस मिल सकते हैं। तो मैं एम एस के मिल की आवाम से गुजारिश करता हूँ कि भरपूर इसका फ़ायदा उठाएं। हयात पॉली क्लिनिक, हयात फार्मेसी, हयात लैब और जो एक विजन से आए हैं कि भाई लोगों को सही गाइडेंस, सही एडवाइस उनको मिले, घर के आसपास मिले और फिर उसके बाद वो आपको गाइड करें कि जो एक अच्छा हॉस्पिटल जहाँ पे सही इलाज। और कॉन्ग्रेचुलेट मंसूर साहब के जिस नियत से आपने इसको शुरू किया है और मुझे उम्मीद है उसी नियत से आप लोगों के काम आएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद रिजवान मंसूर है, मैं हयात हेल्थ के, हयात फार्मेसी और हयात डायग्नोस्टिक सेंटर का प्रोपरेटर हूँ। हमने ये हयात सेंटर, हेल्थ केयर सेंटर और डायग्नोस्टिक और फार्मेसी इसलिए शुरू की है कि हम ताकि यहाँ के जो मुसलमान का तबका है, जो एज लोग हैं, उनके लिए अच्छे से सहूलत फराहम कर सके और उनको अच्छे से कीमत में अच्छे डॉक्टरों की सहूलत मिले और हम उनको जो भी हमारे से खिदमत बन पड़ती है उनकी खिदमत करें। हमने यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग किस्म के डॉक्टर अवेलेबल हैं, जैसे एम एस सर्जरी, जनरल सर्जन अवेलेबल है, डर्मेटोलॉजिस्ट अवेलेबल है, फैमिली फिजिशियन अवेलेबल है, गायनेकोलॉजिस्ट अवेलेबल है, पेडियाट्रिशियन अवेलेबल है। हम चाहते हैं कि आसपास के सभी लोग यहाँ पे हैं, इन सब डॉक्टरों का फ़ायदा उठाए और जो भी हम उनको सहूलत दे सकते हैं हम कोशिश करेंगे कि हम पूरी सहूलत उनको फराहम करवाएँगे और अच्छे से कीमत में करवाएँगे। ये हयात फार्मेसी, हयात हेल्थ केयर, हयात डायग्नोस्टिक सेंटर और मदीना कॉलोनी में, मदीना कॉलोनी बस स्टॉप के सामने, मदीना कॉलोनी रोड पे कायम है। आप सबसे गुजारिश है कि जो भी यहाँ पे स्पेशलिस्ट डॉक्टर से मिलना चाहते हैं आप यहाँ पे आके इस सहूलत का फ़ायदा उठा सकते हैं।